ओहो! ये क्या? यहाँ पर तो 2-2 सीएनजी ऑटो लेटे हुए हैं। ओहो! सीएनजी ऑटो तुम लेटे हुए क्यों हो? ओहो! लगता है ट्रक को मदद करने की ज़रूरत है। ओहो! सीएनजी ऑटो को तो पहले हम लोग को सीधा करना पड़ेगा। चलो, चलो सीएनजी ऑटो को पहले हम लोग सीधा करते हैं। चलो सीएनजी ऑटो तुम सीधे हो जाओ और इससे सीएनजी ऑटो से ट्रक को धक्का लगवाते हैं। ओहो! चलो ट्रक को धक्का देते हो तभी तो ये आगे जा पाएगा। चलो, चलो। ओहो! ये क्या? यहाँ पर तो छोटे गणेश जी लेटे हुए हैं। ओहो! गणेश जी आप लेटे हुए क्यों हो? चलो उठ के तो आप ढोलक बजाओ, बहुत ही अच्छे लगता है आप ढोलक बजाते हुए। चलो बहुत ही अच्छा। ओहो! ये क्या? ये तो एक बहुत ही प्यारा डक है। ओहो! डक तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ओहो! बेबी के पास हो। ओह! ये तो बेबी है और उसकी मम्मी है। हम लोग को मेला देखने चलना है। हम लोग को जल्दी से लेके चलो, ट्रक में बैठा कर लेके चलो। ओहो! लगता है बेबी के मम्मी को मेला देखने जाना है और बेबी को भी। चलो इन सबको तो हम लोग को ट्रक में बैठाना होगा। चलो पहले बेबी की मम्मी को ट्रक में बैठाते हैं। ओह! बहुत ही अच्छे, आप यहाँ पर बैठ जाओ। ओहो! उसके बाद इसकी बेबी को बैठाते हैं। ओहो! बेबी तुम ठीक से बैठो, तुम बहुत ही बदमाशी करते हो। चलो, चलो ट्रक से चलते हैं। ओहो! ये क्या? यहाँ पर तो 2-2 जंगली जानवर हैं और इस जंगली जानवर ने बंदर मामा के बच्चे को तो बंदी बना लिया है। ओहो! लगता है इन लोग को आगे नहीं जाने देगा। चलो मैं जल्दी से पुलिस को फ़ोन करती हूँ। चलो जल्दी से पुलिस आ जाओ, यहाँ पर आओ, यहाँ पर जंगली जानवर है। ओहो! मैं आ रहा हूँ, बहुत ही जल्दी आ रहा हूँ। कहाँ पर जंगली जानवर है? इन सबको मैं मार दूँगा। ओहो! पुलिस जी आप आगे चलो, चलो इन सबको तो जल्दी से मारो, नहीं तो ये सबको खा जाएँगे। ओके, ओके जल्दी से मारिए, हम लोग को रास्ता से जाने नहीं दे रहा है। चलो मारिए जल्दी इन सबको। ओके, ओके इस सबको मैं मारता हूँ, आप लोग गाड़ी से मत उतरिएगा। ओहो! ये क्या? यहाँ पर तो खरगोश है और खरगोश को भी ये आगे नहीं जाने दे रहा है। चलो, चलो इन सबको तो मारना पड़ेगा, जल्दी से मारना पड़ेगा गोली। ओहो! ये तो मर गए। चलो, चलो बहुत ही अच्छे पुलिस थैंक यू आपका, आपने इसको तो मार दिया। चलो अब हम लोग को तो मेला जाने में दिक्कत नहीं होगा, अब हम लोग आगे से चले जाएँगे। पहले इन सबको तो डंपर ट्रक में लोड करना होगा और इस सबको डंपर ट्रक में लोड करके इस सबको बाहर फेंक देंगे, डंपिंग कर देंगे इसको। चलो, चलो बहुत ही अच्छी इस सबको लेके चलो और वहाँ पर इसको डंपिंग कर देते हैं। ओहो! चलो इन सबको जंगल में छोड़ के डंपिंग करेंगे। ओहो! ये क्या? ये तो बंदर मामा के बच्चे हैं। चलो, चलो अब तो तुम भी फ्री हो गए, आराम से चलो। अब तो कोई भी जंगली जानवर नहीं है। ओहो वाओ! चलो बहुत ही अच्छे। चलो, चलो बंदर मामा के भी बेबी को छोड़ देते हैं। ओहो! ये क्या है? यहाँ पर तो ट्रक पे बेबी और उसकी माँ है। उनको तो मेला दिखाने लेके चलना था। चलो, चलो तुम लोग को तो जल्दी से लेके चलना पड़ेगा। ओहो! ये लोग तो मेला देखने चले आए। ओहो! बहुत ही अच्छे ट्रक, तुम बहुत ही अच्छे काम करते हो। ओहो! चलो, चलो। ये तो बेबी है, बेबी घूम रही है। ओहो! ये क्या? यहाँ तो बेबी के सामने एक बहुत ही बड़ा साँप है, ये तो बेबी को खा जाएगा। ओहो! साँप को तो जल्दी से मारना पड़ेगा, नहीं तो ये बेबी को खा जाएगा। ओहो! चलो इससे जेसीबी की मदद लेते हैं। चलो जेसीबी तुम मदद करो इस साँप को मारने में। चलो जेसीबी मारो इसको। बहुत ही अच्छे, चलो, चलो मारो इसको, मारो। ओहो वाओ! चलो इन सबको हटा देते हैं साँप को। ओहो साँप तुम वहाँ पर जाओ। ओह जेसीबी तुम्हारा बहुत ही शुक्रिया, तुमने इस साँप को मार दिया। बहुत ही अच्छे हो तुम। चलो इन तुमको तो हमको तो लेके चलना पड़ेगा। ओह जेसीबी चलो यहाँ पर तुम रुक जाओ। ओह ये क्या? यहाँ पर तो एक छोटी-सी चिड़िया और एक जो डोरेमोन का भाई है। ओहो डोरेमोन का भाई तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ओहो चलो तुमको तो रेसिंग बाइक पर ना घूमना पसंद है। चलो तुमको वहाँ पर बैठाते हैं रेसिंग बाइक पर। ओहो डोरेमोन तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? चलो, चलो तुमको रेसिंग बाइक पर बैठाते हैं। ओहो चिड़िया तुमको कहाँ पर घूमना है? ओहो चिड़िया को तो जेसीबी की सवारी करवाते हैं। चलो, चलो तुमको जेसीबी की सवारी करवाएँगे। ओह! बहुत ही अच्छे चलो तुमको पहले लेके चलते हैं जेसीबी की सवारी करवाते हैं। ओह चिड़िया ओह थैंक यू, थैंक यू। ओह डोरेमोन तुमको भी लेके चलना पड़ेगा। चलो, चलो तुमको भी हम लोग लेके चलते हैं, तुम गुस्सा मत हो। चलो हम तुमको भी घुमाते हैं बाइक से, रेसिंग बाइक से। बहुत ही अच्छे चलो।